This is literally the 50th time I'm filming this intro. Something is wrong with the memory card or my camera. I don't understand. And मैंने इतना enthusiasm से तीन बार intro film किया था कि मेरा birthday है etc etc and सारा enthu खत्म हो गया. But yeah, hi, welcome back to the vlog. मैं अभी इसको start कर रही हूँ and today is March 14th which is my birthday. Really excited. But आज मौसम थोड़ा अजीब सा हो रहा है. It is raining a lot in Delhi, so यहाँ पे भी बारिश होगी अभी बहुत ज़्यादा and ओले गिर रहे हैं, so yeah, that's gonna complicate my travel scenes क्योंकि मुझे कहीं और जाना है. I don't know exactly कहाँ जाना है, but कहीं और जाना है. मैं घर पे नहीं हूँ आज and yeah, I just wanted to vlog and show you guys what all I do and yeah, let's start with the birthday package that I got earrings from Oshri Accessories, so thank you for that. I'll just show you all. So this is the first pair that she sent. ये कितने different type के like ऐसे मैंने abstract earrings कभी देखे नहीं है. And then here is another one. I really like this. And then ये hoops. Oh, these are so pretty. I'm gonna wear them soon. इनका Instagram store है Oshri Accessories and I really love their jewelry. हमेशा बहुत अच्छा अच्छा सामान भेजते हैं ये. So thank you so much, Amita. I really like these. कल मैं actually बाहर गई थी. उसके बारे में I'll tell you guys later in my birthday gift video. I'm gonna show you guys what all I got. वो भी बहुत requested है. So I thought I might as well do it. Okay, so I just washed my face and you guys can see I have some new guests on my face. It's because my cycle's gonna start and whenever it starts I break out. So yeah, that's just part of it. I'm not really bothered about it क्योंकि ये दो तीन दिन में easily चला जाएगा. So I'm gonna use a new toner and I want to talk about this. This is the Mama Earth Vitamin C Toner. This has vitamin C and cucumber. इसके ingredients पे लिखा है it also has witch hazel and witch hazel is amazing for your skin. This is basically a pore tightening toner and मैं इसको पिछले 3-4 weeks से use कर रही हूँ actually and I really do enjoy this. This bottle is huge. Like you get 200 milliliters of product. So I'm gonna take it on a cotton pad first and मैं इसको थोड़ा सा इतना ही लेती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं लेती. Vitamin C and cucumber are actually really good ingredients for acne and acne prone skin and vitamin C से जो scars है वो काफ़ी light हो जाते हैं. मुझे सब पूछते हैं कि आजकल क्या आप use कर रहे हो. So it's just like I have been using a lot of vitamin C infused products. वो serum जो मैं use करती हूँ वो भी vitamin C infused ही है. I like to pat this and not just drag it down ऐसे क्योंकि उससे I think स्किन ज़्यादा टग होती है. आफ्टर आई यूज़ द कॉटन पैड मैं टोनर को दोबारा लेती हूँ एंड आई टेक द टाइनियस्ट बिट ऑफ अमाउंट अपने हैंड में बिकॉज आई लाइक टू पैट इट ऑन माई स्किन एज वेल. आई फील दैट जस्ट वर्क्स रियली वेल. सो मेक श्योर योर हैंड्स आर क्लीन एंड देन जस्ट पैट इट अपने स्किन में. सो इससे जो टोनर है वो बिल्कुल अच्छे से अब्सॉर्ब हो जाता है एंड देन जो पोर्स वाला एरिया है स्पेशली मैं उसमें ज़्यादा पैट करती हूँ क्योंकि ये पोर टाइटनिंग टोनर है. सो ये अच्छे से अब्सॉर्ब हो जाएगा एंड इल जस्ट वर्क फास्टर दैट वे. ऑल्सो आई फील लाइक दिस इज़ फैंटास्टिक फॉर ऑयली स्किन बिकॉज ये बहुत स्टिकी नहीं है एंड इट गिव्स यू हाइड्रेशन बट इट डजंट ड्राई अप योर स्किन. सो दैट इज़ अमेजिंग. ना मामाअर्थ प्रोडक्ट्स डोंट हैव एनी हार्मफुल इंग्रीडियंट्स इन दैम. दे आर अ पीटा सर्टिफाइड क्रूअल्टी फ्री ब्रांड. दे ऑल्सो आर अ प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड. सो आई रियली लव यूजिंग दैर प्रोडक्ट्स. दिस रिटेल्स फॉर 399 रुपीज बट यू कैन यूज माई कोड Anindita2020 एंड यू कैन गेट 20% ऑफ ऑन mamaearth.in. दिस इज ऑल्सो अवेलेबल ऑन Nykaa एंड Amazon बट मेरा कोड सिर्फ mamaearth पे चलता है. ना आईव यूज द टोनर एंड I let it sit for like 2-3 minutes and now I'm gonna use a skin illuminate face serum. This also has vitamin C. ये complementary products है basically क्योंकि इसमें भी vitamin C है toner में and ये serum में भी vitamin C है. You guys know how much I love this. मैंने already इसका एक पूरा bottle use कर लिया है and I use this serum every single day and yeah, I just really like the serum. It works really well for my skin type especially. इसका जो consistency है वो इतना बढ़िया है कि under eyes को भी अच्छे से hydrate कर देता है. सो आदिति ने मुझे बोला कि अभी मेकअप करके मत आना. सो आई एम जस्ट लाइक नॉट गोना डू एनीथिंग. आई विल अप्लाई सम लिप बाम एंड आई विल बी गुड टू गो. अभी एकदम से बारिश का मौसम हो रहा है सो आई डोंट नो हाउ टू फील अबाउट इट बिकॉज अगर यहाँ पे बारिश होने लगी तो मैं सही में बाहर नहीं जा पाऊंगी. सो आई जस्ट होप दैट इट टर्न्स आउट टू बी ओके एंड या नाउ आई एम जस्ट गोना क्विकली गेट रेडी बिकॉज आई एम रनिंग लेट एंड आई विल सी यू गाइस इन अ बिट. ओके यू गाइस, आई एम एट लेमन ट्री. हियर इज द बेस्टी. हेलो. शी इज तेरा. ओ मैं अभी नोटिस करी तो नियॉन ये पहन के आई है. आई एम अ लिटल बट या आई एम एट लेमन ट्री और हम तैयार हो गए हैं फाइनली क्योंकि इन लोगों ने काफ़ी कुछ प्लान कर रखा है एंड या आई एम जस्ट रियली एक्साइटेड. आर्श इज ऑल्सो हियर. आई डिड नॉट शो हिम इन द कैब. आर्श इज ऑल्सो हियर. हेलो. आई नो ये
सब अदिति का ही है. This is all her planning. So yeah, I'm really excited. मैं काफी depressed थी, I'm not gonna lie, but I feel a lot better after doing my makeup and my hair is looking nice. So yeah, I'm just gonna vlog जो भी थोड़ा बहुत हम करते हैं and कुछ कुछ surprises planned है जो मुझे पता है कि थोड़े बहुत है. So I hope you guys enjoy. Bye. ओके मैं सोच रही हूँ कि एक रूम टूर ही कर देती हूँ क्योंकि वाई द हेल नॉट, मैं इतना कोई वेकेशन तो करती नहीं हूँ. सो नाउ दैट आई एम हियर माइट एज वेल. ओके सो वी एंटर एंड यहाँ पे कुछ कुछ है, देन यू हैव अ मिरर हियर एंड दिस इज द रूम, देयर इज अ टीवी. सो दिस इज अदिति एंड माय रूम. वो तो बेडशीट से मैच कर रही है थोड़ा सा बट एंड रूम काफ़ी कोजी है, पर सबसे अच्छी बात है इसमें बाथटब है. आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस, सो आई एम डेफिनेटली गोइंग टू यूज दिस. एंड या देयर इज ऑल्सो दिस मिरर, हम अभी यहीं पे तैयार हुए थे एंड यहाँ की लाइटिंग भी बहुत अच्छी है. सो आई एम रियली हैप्पी, द रूम इज रियली नाइस एंड यहाँ पे पूल भी है, सो हम शायद पूल में भी जाएंगे. आर्श इज वेयरिंग सी के, वेयर ऑल सी के हो जाओ. मैं नहीं लेके भाई. हेलो अनिंदिताज व्लॉग, आई एम इन अनदर रूम. हमने दो रूम बुक किए थे, सो आई हैव गॉट इट डेकोरेटेड. इसके अंदर यहाँ पे बहुत सारे बलून्स हैं, दोज आर द गिफ्ट्स. वी हैव गॉट टू केक्स, दिस इज द ब्यूटिफुल फॉन्डेंट केक एंड देन देयर इज दिस जंक केक बिकॉज शी इज़ अ फैन ऑफ जंक कुक फ्रॉम BTS एंड आई होप शी लाइक्स इट. दिस इज अ होल सरप्राइज. थोड़ा ड्राई पर ठीक है, सही डेफिनेशन थी. ओके सो आई एम रेडी. फोकस. ओके सो दीज आर द न्यू इयररिंग्स जो मुझे अदिति ने गिफ्ट किए. कम ऑन, हाँ दिख रहा है. And I really like these. I'm wearing this top. This is from Calvin Klein. And my jeans are from Zara. And then I got these new boots. And this is my birthday outfit. It's really comfortable and I really like it. So मैं अभी हूँ बाथरूम में क्योंकि सब बाहर है and I just wanted to do a little heart to heart. So Aditi and all my friends actually, they went all out, they planned everything for me which is amazing and I got really overwhelmed and mujhe bahut anxiety ho gayi, like happy anxiety because wo overwhelming feeling hoti hai na, so basically that. So yeah, I'm just like really really spaced out but like I am very happy and I'm just waiting to calm down a little because anxiety makes you not enjoy a lot of things and I don't want it to take over because it's a very happy day, it's a happy moment, so I want to enjoy it as much as I can even though I'm really frazzled right now. But yeah, we are gonna go out, have a nice time and my friends are really understanding. They all know that I struggle with a lot of things, so they always keep that in mind whenever we are going out. And today especially mujhe pata hai ki sab chahte hai ki main best feel karu and I really appreciate it, so that's nice. And this is my makeup. Maine zyada kuch nahi kiya, thoda sa hi kiya. I'm gonna change my lipstick, apply huda beauty trendsetter and try to vlog more. I know this was like an all over the place type of vlog but aisa hi hota hai because birthday hai, so sabse baat bhi karni hai etc etc, so I'm trying my best. I hope jitne bhi thode bahut clips hai you are able to enjoy that. So humne socha ki hum ek chill place pe aaye, so we are at Norin's Wine, Dine and Fresh Beer Cafe. I don't know, but my friend said it's nice.
मैंने ज़्यादा व्लॉग नहीं किया क्योंकि कुछ व्लॉग करने के लिए था नहीं, टू बी ऑनेस्ट. मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, मुझे बहुत नौजिया हो गया एंड मुझे फीवर हो गया था काफ़ी ज़्यादा. सो वहाँ पे फिर मैंने मेडिसिन खाई एंड इट्स जस्ट मेरा पार्टी करने का मूड नहीं था. फिर हम दूसरी जगह गए, वो तो देखा ही था. एंड देन फिर मैंने कहा बहुत हो गया, अब होटल चलते हैं. फिर होटल आके मैंने रेस्ट किया एंड अब मुझे ठीक लग रहा है. अभी भी मुझे काफ़ी नौजिया है आफ्टर 5 आवर्स. अब तो और भी ज़्यादा टाइम हो गया, बट हाँ मतलब इट टुक 5 आवर्स फॉर मी टू फील बेटर. तब तो मेरा बर्थडे ख़त्म हो गया था, बट आई रियली लाइक इट्स ओके बिकॉज जो भी एक्साइटमेंट था वो मेरा होटल आके केक काटने में और सारे गिफ्ट्स देखने में ही चला गया. इट वॉज अ रियली नाइस बर्थडे. लाइक ओके सो आई एम एट द पूल एंड पूल बंद है कोरोना के चक्कर में. ओ हो, ये तो बड़ा डिस्गस्टिंग लग रहा है. पूल बंद है. से द मैजिकल वर्ड रैकी.